बनाने वाले हैं कुछ रेसिपी नहीं है। जो मैक्सिमम लोग कोरोना की वजह से जिनको कफ हो रहा है, तो उसके लिए मैं आज एक रेमेडी बताती हूँ कि आप वो अपने घर पे जो भी चीज़ें हैं उसका यूज़ करके वो चीज़ आप बना सकते हैं और नियर अबाउट 8 दिन आप उसको यूज़ कर भी सकते हैं। तो चलो दोस्तों, अपनी रेसिपी जो है वो स्टार्ट करते हैं। उसके लिए चाहिए शक्कर, काला नमक और 2 इंच का बड़ा सा टुकड़ा अदरक का। अदरक जो लिया है उसको वॉश करना है और इसकी हेल्प से इसको बारीक करना है। इसको मिक्सी में ग्राइंड करना है। देखो ग्राइंड हो चुकी है। अब देखो अदरक में मैंने हाफ टी स्पून जो शक्कर बारीक की हुई थी वो ऐड कर दी है। जितनी शक्कर ले रहे हैं उसी के हिसाब से आप नमक भी उतना ही लीजिए, दोनों भी इक्वल क्वांटिटी में। अगर आपको बहुत थोड़ा मीठा पसंद है तो आप उसमें शुगर का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा सकते हैं। अब इस सॉल्यूशन को थोड़ा सा मिक्स करना है। मिक्स होने के बाद इसके इतने छोटे साइज के ऐसे गोलियां बनानी है। उसका भी साइज आप कम ज़्यादा कर सकते हो और रखना है। देखो गोलियां मेरी बनके हो चुकी है। अब इसको मैं 1 घंटे के लिए फ्रीज में रख रही हूँ। 1 घंटा हो गया है, हमने इसको फ्रीज से बाहर निकाल लिया है। ये रेमेडी को आप खाना खाने के बाद सुबह और शाम को मुंह में सिर्फ रखना है, उसके बाद ही इसको सॉलो करना है। अगर आपको ये रेमेडी पसंद आई तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।